हो गया पूर्ण अज्ञातवास पांडव लौटे वन से साहस पावक में कनक सदृश तप कर वीरत्व लिए कुछ और प्रकर नस नस में तेज प्रवाह लिए कुछ और नया उत्साह लिए सचहर विपत्ति जपाती है कायर को डराती है सूरमा नहीं विचलित होते पर एक नहीं धीरज खोते विघ्नों को गले लगाते हैं कांटों में राह बनाते हैं मुख से न कभी उठ कहते हैं संकट के चरण न कहते हैं जो आपदा सब सहते हैं उद्योग निरत निप रहते हैं सूलों को मूल नसाने को पर खुद विपत्ति पर जाने को है कौन विघ्न ऐसा जग में टिक सके वीर नल के मग में खमठोक ठेलता है जब नर पर्वत के जाते पांव उखड़ माना जो जोर लगाता है पत्थर पानी बन जाता है गुड़ बड़े एक से एक प्रखर है मन है छिपे मानवों के भीतर मेहंदी जैसी लाली हो वर्तिका बीच उजियाली हो बत्ती जो नहीं जलाता है रोशनी वा नहीं पाता है जब इच्छुदंड धरती रस की धारा अखंड मेहंदी जब चलती है प्रहार बनती ललनाओं का सिंगर जब फूल पिरोए जाते हैं हम उनको गले लगाते हैं सब वसुधा का नेता कौन हुआ भूखंड विजेता कौन हुआ अतुलित यश प्रेता कौन हुआ नवधर्म प्रवक्ता कौन हुआ जिसने न कभी आराम किया विघ्नों में रहकर नाम किया जब विघ्न सामने आते हैं सोते से हमें जगाते हैं मन को मरोड़ते हैं पल पल तन को झोड़ते हैं पल पल सतपथ की ओर लगाकर ही जाते हैं हमें जगाकर ही वटिका और वन एक नहीं आराम और रण एक नहीं वटिका और वन एक नहीं आराम और रण एक नहीं वर्षा अंधड़ आतक अखंड पौरुष के है साधन प्रसन्न वन में ससुर तो खिलते हैं बागों में साल न मिलते हैं कंकरिया जिनकी सिर सगर छाया देता केवल अंबर विपदाएं दूध पिलाती हैं नोरी आंधियां सुनाती हैं वे जो लाछा गृह में जलते हैं वे ही सुरमा निकलते हैं बढ़कर विपत्ति पर साजा मेरे किशोर मेरे ताजा जीवन का रस छन जाने दे तन को पत्थर बन जाने दे तू स्वयं तेज भयकारी है क्या कर सकती चिंगारी है वर्षा तक वन में घूम घूम बाधा विघ्नों को चुम चुम धूप घाम पानी पत्थर पांडव आए कुछ और निकल सौभाग्य सब दोष होता है देखे आगे क्या होता है मैत्री की राह बताने को सबको सुमार पर लाने को दुर्योधन का समझाने को भीषण विध्वंस बचाने को भगवान हस्तिनापुर आए पांडव का संदेश लाए दुनियाए अगर दो आधा दो पर इसमें भी यदि बाधा हो तो दे दो केवल पांच ग्राम रखो अपनी धरती तमाम हम वही चेहरे से खाएंगे परिजन पर हंसी ना उड़ाएंगे दुर्योधन वह भी दे न सका आशीष सुमार की दे न सका उल्टा हरि को बांधने चला जो था असाध्य वह साधने चला हरि ने भीषण हुंकार किया अपना स्वरूप विकराल किया डगमग डगमग दिग्गज बोले भगवान कुपित होकर बोले जंजीर बढ़ाकर साथ मुझे हाँ दुर्योधन बांध मुझे या देख गगन मुझमें है या देख पवन मुझमें है मुझमें विलीन झंकार सकल मुझमें विलीन संसार सकल अमृत तो खिलता है मुझमें संसार झूलता है मुझमें मेरा दीप्त भाग भूमंडल वच स्थल विशाल भुज परिधिबंध को घेरे है मैनाक मेघ पग मेरे है दीप्ते जो ग्रह नक्षत्र निखर है दीप्ते जो ग्रह नक्षत्र निखर सब है मेरे मुख के अंदर दिगहोत दृश्य अखंड देख मुझमें सारा ब्रह्मांड देख दिगहोत दृश्य अखंड देख मुझमें सारा ब्रह्मांड देख चर अजर जीव जर क्षर अक्षर नश्वर मनुष्य जाति मन सतकोटि सूर्य सतकोटि चंद्र सतकोटि सरी सरसिंधुमन सतकोटि सूर्य सतकोटि चंद्र सतकोटि सरी सरसिंधुमन सतकोटि विष्णु ब्रह्मा महेश सतकोटि जलपति गणेश सतकोटि रद्र सतकोटि काल सतकोटि धन रह लोकपाल जंजीर बढ़ाकर साध मुझे हाँ दुर्योधन बांध मुझे भूलोक अतल पाताल देख गत और अनागत काल देख या देख जगत का आदि सृजन या देख महाभारत कर्ण मृतकों से पटी हुई भू है पहचान कहाँ इसमें तू है अंबर में कुंतल जाल देख पद के नीचे पाताल देख मुट्ठी में तीनों काल देख मेरा स्वरूप विकराल देख सब जन मुझे से पाते हैं फिर लौट मुझे में आते हैं जिह्वा से कटती ज्वाल सगन सांसों में पाता जन्म पवन पर जाती मेरी दृष्टि इधर हंसने लगती है सृष्टि उधर बांधने मुझे तू आया है जंजीर बड़ी क्या लाया है यदि मुझे बांधना चाहे मन पहले बांध आनंद विगत शून्य को साध न सकता है वह मुझे बांध कब सकता है हित वचन नहीं तूने माना मैत्री का मूल्य न पहचाना ले मैं अब जाता हूँ अंतिम संकल्प सुनाता हूँ याचना नहीं अमरण होगा जीवन या फिर मरण होगा टकराएंगे नक्षत्र निकल भरसे की भू पर वाह की प्रकट फल से स्नान का डोलेगा विकराल काल मुंह खोलेगा दुर्योधन रण ऐसा होगा फिर कभी नहीं जैसा होगा भाई पर भाई टूटेंगे विस्बाण बूंद से छूटेंगे
वाया श्रृंगार शुक्ल मिटेंगे, सौभाग्य मनुज के फूटेंगे, आखिर तू भूसाई होगा, हिंसा का परदाई होगा, थी सपा से निकल योग रहे, चुप थे या थे बेहोश पड़े, बस दो नर अघाते थे, धृतराष्ट्र विदुर सुख पाते थे, जोड़ खड़े प्रमुदित निर्भय, दोनों पुकारते थे जय जय जय।